जी, समस्या तो जैसा कि हमारे भाइयों ने भी बताया रखा है, समस्या तो 4 साल से 5 साल से है ही और ये बहुत बड़ी समस्या है हम लोगों के लिए, ट्रैक्टर ट्राली वालों के लिए, टुक-टुक वाले भाइयों के लिए, पढ़ने वाले बच्चों के लिए, जो स्कूल जाते तो हैं, लेकिन वहीं पर गिर के कपड़े सन जाते हैं और वापस आते हैं घर पे। तो ये सब समस्याएँ हैं। ऐसा नहीं है कि हमने प्रयास नहीं किया है, जनप्रतिनिधियों को सूचित किया है कई बार, लेकिन कोई भी सुनवाई नहीं हुई। आखिरकार अब सभी ग्रामवासियों ने ये मन बना लिया है कि रोड नहीं तो वोट नहीं।